ये सर्किट ओके हो गया है। ये हमारा इंडोर, ये इधर डिस्प्ले है, ये मोटर इंडोर का, और ये हमारा कंप्रेसर। आवाज़ आप सुन सकते हैं। इसमें ऑयल ज़्यादा था, इसकी वजह से मैंने ये पाइप लगा दिया ताकि अंदर ही रोटेशन होता रहे। ये कंप्लीट सेट हमारा हो गया है। ओके।